ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସାର୍ ଓଡ଼ିଆକୁ ଅନେକ ଅନେକ ସ୍ୱାଗତ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଜୁନିୟର୍ ଟିଚର୍ ବା ଓଟିଇଟି ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଥିବେ, ଭିଡ଼ିଓ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିବେ, ଆମେ ଆଜି ପେପର୍ ଟୁ ସାଇନ୍ସର କିଛି ରିପିଟେଡ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥିବା ଯେଉଁ ଓଟିଇଟିର ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଯେଉଁ ହୋଇଥିଲା ତାରି ଉପରେ ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଆପଣମାନେ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ କ'ଣ କରିବେ ନା, ମୁଁ ଆନ୍ସାର୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ନିଜେ ଆନ୍ସାର୍ କରିବେ। ଯଦି କୌଣସି ଆନ୍ସର୍ରେ ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ଲାଗିଲା ନା ରଙ୍ଗ ଲାଗିଲା, ନିଜେ କରେକ୍ଟ କରିଦେବେ ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଦେଖିକି। ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଦେଖିବେ। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଆସିବ ଡେଫିନେଟଲି ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ଆପଣଙ୍କର ପଜିଟିଭ୍ ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ନିଶ୍ଚିତ ସେୟାର କରିବେ। ଆଉ ଯଦି ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ସହିତ ଯୋଡ଼ିବାକୁ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ଼୍ ଥିବେ ଆପଣ କମେଣ୍ଟ କରିକି କହିବେ, ଆଉ ଜଏନିଂର ପ୍ରକ୍ରିୟାଟା ଆପଣଙ୍କୁ ବତାଇ ଦିଆଯିବ। ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା, ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ଏକ୍ଜାମ୍ ସମୟ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଦେଖିବେ, ଥିଓରି କଭର୍ କରି କରି ଚାଲିବେ। କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ ଇଜ୍ ଏ କେମିକାଲ ଚେଞ୍ଜ, ଚେଞ୍ଜ ମାନେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ବା ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଆମେ ପଢ଼ିଛନ୍ତି ରିଆକ୍ସନ୍। ବିଜ୍ଞାନରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ବା ଯାହାକୁ କୁହନ୍ତି ବଦଳି ଯିବା, ଗୋଟିଏ ଜିନିଷଟା ଅନ୍ୟ ଜିନିଷରେ ବଦଳି ଯିବାଟାକୁ କୁହନ୍ତି ପରିବର୍ତ୍ତନ ବା ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ସେଇ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାଟା ହେଉଛି ଦୁଇ ପ୍ରକାର, ଗୋଟିଏ କେମିକାଲ ବା ରାସାୟନିକ, ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଫିଜିକାଲ ବା ଗୋଟିଏ ଭୌତିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାଟା ହେଉଛି। ଭୌତିକ ଆଉ କେମିକାଲକୁ ଜାଣିବାକୁ ହେଲେ ସିମ୍ପଲ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା, ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ନେଇକି ବୁଝିବା। ମନେକର ବର୍ତ୍ତମାନ ଜଳଟି ଅଛି, ଜଳଟି କେଉଁ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିବ, ଲିକ୍ୱିଡ କଣ୍ଡିସନରେ ଥିବ ୱାଟର, ତାକୁ ନେଇକି ଆମେ ଫ୍ରିଜରେ ରଖିଦେବା, ସେ କ'ଣ ହେବ ନା ଶୀତଳ ବା ଥଣ୍ଡା ହୋଇକି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଆଇସ୍ ହୋଇଯିବ। ବା ଆଇସ୍ଟା କେଉଁଟା ମାନେ ବରଫ, କଠିନ ଅବସ୍ଥାକୁ ପଳାଇ ଆସିବ। ସେ ପୂର୍ବରୁ କେଉଁ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିଲା, ତରଳ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିଲା, ବର୍ତ୍ତମାନ କଠିନ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆସିଲା କି ନାହିଁ, ଗୋଟିଏ ଅବସ୍ଥାରୁ ଅନ୍ୟ ଅବସ୍ଥାକୁ ବଦଳି ଗଲା କି ନାହିଁ, ତାହେଲେ ବଦଳି ଯାଇଛି ମାନେ ତା'ର କିଛି ପରିବର୍ତ୍ତନ ଘଟିଛି। ଏବେ ଜାଣିବା ସେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ପରିବର୍ତ୍ତନ, ରାସାୟନିକ ନା ଭୌତିକ। ଯଦି ଦେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଜଳଟା ବଦଳିକି କ'ଣ ହୋଇଗଲା ନା ବରଫ ହୋଇଗଲା, ଆମେ ସେଇ ବରଫରୁ ଆଉ ଜଳ ପାଇବା କି, କିଛି ନାହିଁ ପାଇଯିବା। ବରଫକୁ ନେଇକି ବାହାରେ ରଖିଦେବା କିଛି ସମୟ, ଟିକେ ଗରମ ହେଲା ପରେ ବରଫ ତରଳିକି ଜଳ ହେବ କି ନାହିଁ, ତାହେଲେ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥା କ'ଣ ଥିଲା ନା ଜଳ, ବଦଳିକି କ'ଣ ହେଲା ନୂଆ ଅବସ୍ଥା ନା ବରଫ, ତାହେଲେ ନୂଆ ଅବସ୍ଥାରୁ ବି ତା ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରିପାରୁଛି କି ନାହିଁ, ଫେରି ହେଉଛି। ଯେଉଁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ବା ଯେଉଁ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ ଗୋଟିଏ ବସ୍ତୁଟି ତା'ର ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାରୁ ବଦଳିଥିବା ଅବସ୍ଥାକୁ ଯାଇପାରିବ ଆଉ ବଦଳିଥିବା ଅବସ୍ଥାରୁ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରି ଆସିବ, ମାନେ ଗୋଟିଏ ଅବସ୍ଥାରୁ ଯେଉଁ ଅବସ୍ଥାକୁ ଯାଉଛି ପୁଣି ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରିପାରୁଛି। ଯଦି ତା'ର ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରିପାରୁଛି ସେ ହେଉଛି ଭୌତିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଯଦି ନ ପାରିଲା ସେ ହେଉଛି କେମିକାଲ ରିଆକ୍ସନ୍ ବା ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ଆଉ ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ ନେଉଛି, ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଖାଦ୍ୟକୁ ଆଣିବା। ଆପଣ କ'ଣ କଲେ ନା ଗୋଟିଏ ରୁଟି ଆଣିଲେ, ରୁଟିକୁ ଆପଣ ଖାଇକି ହଜମ କରିଦେଲେ, ହଜମ କଲା ପରେ ସେଥିରୁ କ'ଣ ବାହାରିଛି, ଏନର୍ଜି ବା ଶକ୍ତି ବାହାରିଛି, ସେ ଶକ୍ତିରୁ ଆପଣ ଆଉ ରୁଟି ଫେରିପାଇବେ, ଯେମିତି ଯେଉଁ ପ୍ରକ୍ରିୟା କରାଯାଉ ରୁଟି ଆଉ ଫେରିଆସିବ ନାହିଁ। ତାହେଲେ ଖାଦ୍ୟଟା ବଦଳିକି ଶକ୍ତି ହୋଇଯାଇଛି, ତାହେଲେ ଆମେ ଶକ୍ତିରୁ ଆଉ ଖାଦ୍ୟକୁ ଫେରି ପାଉଛନ୍ତି କି, ପାଉନାହାନ୍ତି। ତାହେଲେ ଯେଉଁ ପରିବର୍ତ୍ତନରେ ଗୋଟିଏ ବସ୍ତୁଟି ତା'ର ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରି ଆସିପାରିନଥାଏ ସେ ହେଉଛି ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ତାହେଲେ ଆମେ ଦେଖିବା କେଉଁଟା ଗୋଟିଏ ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ବରଫ ତରଳି ଯିବା ତ ରାସାୟନିକ ନୁହେଁ, ତାହେଲେ ବରଫ ତରଳି ଯିବାଟା କ'ଣ ନା ଭୌତିକ। ପାଣିରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଚିନିକୁ ମିଶାଇବା, ଇଏ ବି ଭୌତିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ପେପରଟାକୁ କାଟି ପକାଇବା, ପେପର କାଟିବେ, ଗୋଟିଏ ପେପର ଥିଲା ତାକୁ କାଟିକି ଦ୍ୱିଖଣ୍ଡ କରିଦେବେ, ପୁଣି ଅଠା ଲଗାଇକି ଯୋଡ଼ିଦେବେ କି ନାହିଁ, ତାହେଲେ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ସେ ଫେରିଆସିବ। ଇଏ ସବୁ ହେଉଛନ୍ତି ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ଭୌତିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। କିନ୍ତୁ କମ୍ବଶ୍ଚନ ମାନେ କ'ଣ ନା ଜାଳିବା, ଗୋଟିଏ ଜିନିଷକୁ ଜାଳିଦେବେ ଆଉ କ'ଣ ସେ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରିବ, ଆପଣ କାଠଟାକୁ ଜାଳିଦେବେ ସେ ଅଙ୍ଗାର ହୋଇଯିବ କି ନାହିଁ, ସେ ଅଙ୍ଗାରକୁ ଯେତେ ଯାହା କଲେ ସେ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥା କାଠକୁ ଫେରିବ କି, ଫେରି ଆସିପାରିବ ନାହିଁ। ଯେଉଁ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ ଗୋଟେ ବସ୍ତୁଟି ତା'ର ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଫେରି ଆସିପାରିନଥାଏ ସେ ହେଉଛି ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ଏମିତି ଆପଣ ଦେଖିକି କରିବେ, ଏକ ନମ୍ବର କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ ସି। ଆପଣ ଯଦି ଏଇ PDF ନେବାକୁ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ଼୍ ଥିବେ, ଟ୍ୟୁସନ୍ ଫ୍ୟାମିଲିରେ ମୁଁ ସାର୍ଙ୍କୁ କହିବି ଦେଇଦେବେ ଏ PDF। ମୁଁ ବହୁତ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ କରିଛି ନା ଫିଜିକାଲ ଚେଞ୍ଜର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଇଛି, ତା ବିଷୟରେ କିଛି ଲେଖିଛି, କେମିକାଲ ଚେଞ୍ଜର ବି ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଇଛି, ତା ବିଷୟରେ କିଛି ଲେଖିଛି, ଆପଣ ଡିଟେଲ୍ ପଢ଼ି ପକାଇବେ। ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା, ହୁ କଏନ୍ ଦ ଟର୍ମ ଗ୍ରୀନ୍ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍, ସବୁଜ ବିପ୍ଳବ ଶବ୍ଦଟାକୁ କିଏ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା ଏ ଶବ୍ଦକୁ ବ୍ୟବହାର କରିଥିଲେ ବା ଲୋକଲୋଚନରେ ଆଣିକି ପରିଚିତ କରାଇଥିଲେ। ଏଇ ଗ୍ରୀନ୍ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ ପଢ଼ିବାକୁ ଆମକୁ ଟିକିଏ ଥିଓରି ବୁଝିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତାକୁ କହନ୍ତି ନର୍ମାନ୍ ବର୍ଲଗ୍, ଯିଏ ହେଉଛନ୍ତି ଫାଦର୍ ଅଫ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ ଇନ୍ ଦ ୱାର୍ଲଡ, ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ବର୍ଲାଗ୍, ତାକୁ କହନ୍ତି NB, ନର୍ମାନ୍ ବର୍ଲାଗ୍ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ନା ଏଇ ଯେଉଁ ଗ୍ରୀନ୍ ରିଭଲ୍ୟୁସନ୍ର
जनक किंतु भारत रे से होचंती एम एस स्वामीनाथन जे रिसेंटली एक्सपायर करिगले। भारत रे सबुज विप्लवर जनक किए ना एम एस स्वामीनाथन। सारा पृथ्वी कथा पचरा गले नॉर्मन बोरलॉग आउ ये सबुज विप्लव जहाँ कहउचंती से कौन ना सबुज विप्लव माने कृषि रे शस्य क्षेत्र रे आम नुआ नुआ टेक्निक सब व्यवहार करिकी केमिति क्रॉप रो इंप्रूवमेंट हो पार शस्य उत्पादन वृद्धि कर पार क्रॉप प्रोडक्शन इनक्रीज हो पार से ही टेक्निकटा को नुआ नुआ टेक्निक सब डेवलप करा सब कहती कौन ना ग्रीन रिवॉल्यूशन। से ग्रीन रिवॉल्यूशन रो जनक किए आम पढ़ले नॉर्मन बोरलॉग। जदि इंडिया कथा पचारि था आम एम एस स्वामीनाथन कथा कही था। दुई नंबर करेक्ट आंसर बी। तीन नंबर को आसवा व्हिच इज नॉट अप्लाइड इन बायो फार्मिंग। बायो फार्मिंग माने जो जैव कृषि जहाँ कहते सब कौन जैविक जिनस व्यवहार करमिकाल कौटी आसो नॉट अप्लाइड ताले केमिकल फर्टिलाइजर बायो फार्मिंग रे व्यवहार हो न थाए। तीन नंबर रो करेक्ट आंसर है जीवो डी। चारि नंबर को आसवा व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट यूज्ड एट बायो फर्टिलाइजर। कोटा गोटे बायो फर्टिलाइजर रूपे व्यवहार हो न थाए ताले चारटा ऑप्शन देछि। ये चारिटा ऑप्शन भितरु बैसिलस बैक्टीरिया इज नॉट यूज्ड एज ए बायो फर्टिलाइजर। आपण कौन करेंगे ना बायो फर्टिलाइजर कौन गूगल जाए सर्च करदे बायो फर्टिलाइजर उदाहरण गुड़ा पढ़ी पकेबे एमसीक्यू करी आपण थ्योरी को कवर करने को चेष्टा करूँ ताले चारि नंबर रो करेक्ट आंसर है ए। पांच नंबर को आसवा से ऑर्गेनिक फार्मिंग जहाँ बायो फार्मिंग से कोटा ऑर्गेनिक फार्मिंग रे व्यवहार करा जाए। ये तीन टा जिनस आमर ऑर्गेनिक फार्मिंग रे हेल्प करती किंतु स्नेल बा गेंडा व्यवहार करा जाए न थाए। पांच नंबर करेक्ट आंसर है ए। नेक्स्ट छ नंबर को आसवा व्हिच ट्रॉफिक लेवल इज कॉल्ड एज डीकंपोजर। ट्रॉफिक लेवल कौन ना ट्रॉफिक लेवल कहते खाद्य स्तर गोटे खाद्य श्रृंखल गाठनिक कार्य करिवारे एकक को कहते खाद्य स्तर बा ट्रॉफिक लेवल होची स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ ए फूड चेन। गोटे फूड चेन रो स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिटा ट्रॉफिक लेवल। ये ट्रॉफिक लेवल ले डीकंपोजर क्या कहती ना डेट्रीवोर्स जो मैंने होंगे मृतोपजीवी मला जीवजंतु निर्भर करती से मानक कहते डीकंपोजर ताले छ नंबर करेक्ट आंसर है डी। नेक्स्ट को आसवा सात नंबर को जीवा वाइल्ड आस माने वन्य जो गध जो कहते बणुआ गध बिलंगस टू डैश माने ए जो जीवटा कौ जाति को बिलंग करुच्छे रेयर एक्सटिंक्ट वल्नरेबल एंडेंजर। गोटे गोटे विषय बुझिक जीवा फास्ट को जीवा एक्सटिंक्ट क्या कहते देखु ओडिया आपण पढ़ने एक्सटिंक्ट हूँ मन कर गोटे जीव पचास वर्ष धरी आम पृथ्वी में देखा जा न से मानक कह एक्सटिंक माने आम लगातार पचास वर्ष है से जीव को आम अंचल देखा को ही पाइबा ना। बेस्ट उदाहरण डोडो पक्षी। डोडो पक्षी हूँ एक्सटिंक्ट ताल एंडेंजर किए एंडेंजर माने कौन जा डेंजर माने विपद जहाँ उपरक विपद माड़ आसुच्छे जदि आम तार संरक्षण न करवा से माने एक्सटिंक्ट बा पचास वर्ष धरिकी पूरा कौन ना विलुप्त तो होजे लुप्त तो प्राय होजे कि नहीं लुचिजे ताल एंडेंजर माने जहाँ उपर विपद माड़ आसुच्छे आमको बचेबार अच्छी। उदाहरण स्वरूप बर्तमान किए शुणा फलचर आम कहींपर एवं आसला कौन ना भर्नलेबुल। भर्नलेबुल कौन ना एमती जीव जार संख्याटा सडन कमिज मनकर काउ काउ बहुत देखा हटात सडनली कमी जाऊँ कौन ना विभिन्न रिजन हो पाए से ह्यूमन एक्सप्लोइटेशन हो पार मनीष आसी मारि दिंतु कि पशु मैंने शिकार कर दिंतु कौन भी हुए भर्नलेबुल मैंने संख्याटा द्रुत गति में कमी कमी चली जदि आम न बचेवा से एंडेंजर्ड होजे कि नहीं विपद माड़ आसो एवं गोटे कारण संख्या कमुची आगू जदि बहुत कारण कमीगला तो आम ध्यान देवार अच्छी रेयर कौन ना जीए भल्नरेबुल नुहे जीए एंडेंजर्ड नुहे सी हूँ रेयर ए विषय टे जान लें कौन कौन ना मन रखिदे एक्सटिंक्ट कौन एक्सटिंक्ट मैंने पचास वर्ष होगा देखा जा न
एंडेंजर्ड माने जहाँ पर विपद माड़ आसुची, भल लेबुल माने सडनली तांकर संख्या कमी जाउची, रेयर माने जे भल लेबुल नुहे जे एंडेंजर्ड नुहे। ताहले वाइल्ड आसटा कौन हम, वाइल्ड आस होउछु रे एंडेंजर्ड स्पेसीज जोटा कि गुजरात रे मिलुची। मन रखि पकेबे 7 नंबर करेक्ट आंसर हम डी। आपण ए सब विषय टिके टिके थ्योरी पढ़िबे, समथिंग रे एग्जांपल दुई चार टा इंपोर्टेंट मन रखि देबे। हला 8 नंबर को आसीबा, व्हिच डज नॉट रेस्पायर थ्रू गिल, गिल बा गालीसी द्वारा कौ मैंने श्वासक्रिया कर नथांती। बेंग जेतेबले टाड़पोल डाल्फा कौन हुए ना छोटो सब कम एज्रे था, टाड़पोल लार्भा होती बेंगर लार्भा अवस्था, से मैंने भी गिल द्वारा श्वासक्रिया करती, कंकड़ा मैंने भी करती, माछ मैंने भी करती, कि क्रोकोडाइल आम मनीष भाया से श्वासक्रिया कै, क्रोकोडाइल गिल द्वारा श्वासक्रिया कर न थाए। ताले 8 नंबर करेक्ट आंसर है ए। आपण मन पढ़ी पकेबे कौ मैंने गिल द्वारा श्वासक्रिया करती, कौ मैंने फुसफुस द्वारा श्वासक्रिया करती, दुई चार्टा पढ़ी पकेबे। ताले 8 नंबर करेक्ट आंसर हम बी, ये रेस्पिरेशन विषय आसी। व्हिच इज नॉट एन अडाप्टेशन ऑफ कैक्टस, अडाप्टेशन माने कौन माने हठात आपण कौन करेंगे, आपण परेश परिस्थिति हठात माने सिचुएशनटा पापागटा हठात बदलवाक लगे, ताल आपण कौन हे ता सहित जदि निजक न बदलेंगे तेल मरीजे। आमको सस्टेनेबल माने बचापी आम जीवनशैली को परिवेश अनुसार सुधारे गोटे आम संतुलन भारसाम्य रक्षा करा पड़ो, बालान्स मेन्टेन करा पड़ो। से भाया किसी जीवजंतु मैंने निजर जीवनशैलीटा को परिवेश अनुसार परिस्थिति अनुसार बदल कहते अडाप्टेशन। कैक्टस मैंने जो नाग फेणी जो कहते सीजु गछ कंटा कंटा जितिया गछ नाग फेणी गछटा कौटा गोटे नाग फेणी गछर अडाप्टेशन नुहे। डीपली पेनिट्रेटेड रूट माने ये कैक्टस माने सब जेरोफाइट प्लांट, एम सब मरुज उद्भिद, मरुभूमि पानी न थाए भर को चेर गुड़ा जाती पानी खोजापी ठीक अच्छे। फ्लेसी स्टेम तक स्टेम उपर मोटाड़िया मोटाड़िया सब कौन क्यूटिकल सब ठीक थाए कहीं वाटर लस न हो बोली ठीक अच्छे। मॉडिफाइड स्टेम हाँ तर स्टेमटा मॉडिफाइड हो जाए कि प्रेजेन्स अफ लीफ न था, लीफ कहीं आसो से कैक्टस मरु मरुज उद्भिद से पाखे पत्र न थाए, पत्र गुड़ा स्पाइन्स आकार कौन हूँ ना मॉडिफाइड हो जाती, लीफ्स आर मॉडिफाइड इनटू स्पाइन्स, लीफ न थाए। ताले करेक्ट आंसर हम 9 नंबर करेक्ट आंसर ए। कौन करेंगे आपण अडाप्टेशन ऑफ कैक्टस एमती पढ़ पकड़े कैक्टस कौन कौन अडाप्टेशन थाए। 10 नंबर को आसवा, व्हिच इज नॉट फिजिकल चेंज ड्यूरिंग एडोलेसेंस, एडोलेसेंस हम जानते 10-19 वर्ष पर्यंत समय को 11-18 वर्ष पर्यंत समय को कैशोर अवस्था कहती, यही समय रे विभिन्न परिवर्तन आम देखा जाए से भितर सडन हाइट फिजिकल माने कौन जो बाहर आम देखिपर हाइट बढ़ो, भयस बदल कि नहीं पुओ पिला भयसटा कर्कस टाण होता बेले झील पिला कोमल हो जाए, आ सहित झील पिला हाइटा हठात बढ़ी जाए पुओ पिला अपेक्षा, किंतु ब्रेन तो आबिलिटी आम ब्रेन कौन बाहर देखिपर कि ये गोटे फिजिकाल नुहे, ताल ह्विच इज नट ए फिजिकाल चेंज। 10 नंबर करेक्ट आंसर हो डी। 11 नंबर को आसवा, ह्विच इज ए सीरीयस ब्लड डिजिज मान ब्लड में कौ रोगटा व्यापी थाए सीरीयसली, ताहले एटी हवा कथा व्हिच इज नॉट, एटा टिके प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाए, व्हिच इज नॉट ए सीरियस ब्लड रिलेटेड डिजीज कौटा गोटे सीभियर कंडीशन रे रक्त रे माने रक्त द्वारा व्यापन थिबा रोगटा किए, ताले टीबी आंथ्राक्स टाइफॉइड आउ टिटानस, ताले करेक्ट आंसर हो 11 नंबर डी टिटानस बा धनुष टंकार रोगटा रक्त द्वारा हो न थाए। ताले 11 नंबर करेक्ट आंसर हम डी। 12 नंबर को आसवा, सेल वाल, सेल वाल इज कंपोज्ड ऑफ प्रीवियस वीडियो रे देखी थे कोषभित्ति सेलुलोज नामक रासायनिक पदार्थ को लेकिन तैयारी। 12 नंबर करेक्ट आंसर हो कौन ना डी हो करेक्ट आंसर। 13 नंबर को आसवा, 13 नंबर को टिके भलसे पढ़े जूम करदे, टू व्हाट हाइट विल बी राइज व्वेन इट इज प्रोजेक्टेड अपवर्ड वेलोसिटी अपवर्ड वर्टिकली विथ ए वेलोसिटी ऑफ 14 मीटर पर सेकेंड माने मन कर गोटे बल्टा एमती आपर को फिंगे ऊपर को कौन करेंगे ना सीधा करके बल को फिंगे, फिंगला बेले कौन हम ना से केते ऊपर को उठब, ताहले से केते ऊपर को उठब आपको जानवाक कौन जानवे ना ये प्रथम कथा आपण कौन करेंगे
ना फास्ट ताकु 14 मीटर प्रति सेकेंड रे फिंगी पकेबे आपण जेते बळे इनिशियल वेलोसिटी माने यू तो बळे प्रारंभिक परिवेग तार कोन थिला ना 14 मीटर पर सेकेंड रे फिंगी पकेले से ऊपर कुठी उठि जाय कि उठि जाय करे स्थिर हबो कि नै पुनी तळुगु खसिबो जो स्थिर होइगला तार फाइनल वेलोसिटी केते होइगला जीरो होइगला ताहले जी बा एक्सीलरेशन हे जीवो कोन -9 पॉइंट ऊपर को जाउची माने कोन ग्रेविटेशनल फोर्स रो विपरीत दिग करे जाउची अपोजिट डायरेक्शन रे -9.8 यू पाई गले भी पाई गले जी पाई गले हमको कोन पाइबार अछि हाइट माने केते उच्चता उठिच माने केते दूरता जाइची कि नहीं एस पाइबार अछि ताहले हमें कोन अप्लाई करबा ना न्यूटन कर गति नियम 3 भि स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2 ए एस यही सूत्र पकेबे आपण सबुर मूल्य जानी समाधान करेंगे करेक्ट आंसर कौन हो ना करेक्ट आंसर हम बी ताले एको पेन पेपर नहीं थे जोड़ा भौतिक विज्ञान पढ़े आप खाली देखते भैल्यू जानवर अच्छी यू भि जी पाइली एस पाइली सूत्र पकेबी भि स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2 ए एस ए जगह जी पकईदे 2 जी एस पाई एस से कौन अच्छी तेल 10 हो करेक्ट आंसर 13 नंबर 14 नंबर को आसवा द लेंथ ऑफ एन इलेक्ट्रिक कंडक्टर इज डबल्ड माने यहाँ कौटी अच्छी ना ओम को नियम परे परे अच्छी ओम को नियम हो भी इज इक्वल टू आर आई से पढ़ी थे गोटे से रो बा स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जहाँ कहते जदि रो इज इक्वल टू कौन आर इज इक्वल टू रो एल बाई ए पढ़ी थे से यदि एल बा लेंथ जो डबल हो रेजिस्टिविटी से सामान रही फरक पड़े ना 14 नंबर करेक्ट आंसर कौन हो ना अनअल्टर सामान रही थी 15 नंबर को आसवा अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकेंड लॉ मोशन व्हिच वाज टेकन अलोंग विथ मास टू मेजर फोर्स मैंने फोर्स मापियापाई समय जानते फोर्स सूत्र कौन एम गुणन ए मास इंटू एक्सीलरेशन कि ना ताले फोर्स को आमको पाइबा को हेले मास सहित आम कौन नवा पड़ो एक्सीलरेशन को नवाक पड़ो कि नहीं तोरण को नवाक पड़ो कि नहीं एफ इज इक्वल टू एम ए ताहले एटा कौन ना रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी भि माइनस यू बाई टी जोटा को कहते ए से एटा होची रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी जहाँ तोरण से ए सूत्र मन रखिदेवे भि माइनस यू बाई टी एटा को कहते कौन ना ए सीटा इनडायरेक्टली देची कि न्यूटन का द्वितीय गति नियम रे एफ पाइबा को हेले एम सहित क्या नबा ना ए को नबा ए जोटा एटा से 15 नंबर करेक्ट आंसर हम कौन ना सी हो करेक्ट आंसर आम कौन करवा ना 16 नंबर को आसवा आपण मैंने कौन करेंगे ना एम सी क्यू देखिए कौटा कौटा थीओरी आसूची आपठू जानवे ताहले फास्ट क्वेश्चन को जी भाई आखि बुझ पकेबे एक्सीलरेशन ए देची माने मीटर पर सेकेंड रे आम ये जो 3 किलोमीटर टाक मीटर को करने को पड़ो ताहले 3 किलोमीटर जोटा 3000 मीटर सेटा गोटे बस कौन अच्छी ना रेस्ट रे अच्छी रेस्ट माने स्थिर अच्छी ताहले इनिशियल वेलोसिटी यू तार हो जीरो आपण ए पाईगले 0.6 ए ता सहित केते डिस्टेंस बा एस पाईगले केते 3000 मीटर पाइले कि नहीं किलोमीटर जी मीटर सीए 1 किलोमीटर जी 1000 मीटर 3 किलोमीटर जी 3000 मीटर ए सब पाईगले कि नहीं से कौन दे एस एस दे माने केते सेकेंड टी पचारिचे आपण एठी कौ नियम पकेबे द्वितीय गतिर नियम पकेबे एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर पकेबे टी पाइबे ताले टी कौन हो ना 100 समाधान करी पकेबे खाली मूल्य जाणीगला परे यू पाइली ए पाइली एस पाइली टी पाइले को नहीं कि कौ सूत्र पकेबे एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर पकेले एस पाइगले ताले करेक्ट आंसर हो 16 नंबर करेक्ट आंसर हम डी 17 को आसवा ट्रांसपिरेसन द्वारा कौटा न होता है न्यूट्रिएंट लॉस हो एसेंट ऑफ सैप हो वाटर लॉस हो कूलिंग ही न था ठंडा कहीं पड़ो ये कौन फ्रीजिंग चलती कि कूलिंगटा ट्रांसपिरेसन द्वारा हो न था 17 नंबर करेक्ट आंसर भी आपको ट्रांसपिरेसन थ्योरी पढ़ाक अच्छी 18 नंबर को आसवा हुई इज नॉट एन एडाप्टेशन ऑफ जेरोफाइट पूर्वर पढ़ी कैक्टस एडाप्टेशन कौटा नुहे ताहले करेक्ट आंसर कौन हम आस माने आबसेन्स अफ लिप्स ठीक तर पत्र न थाए रूटा डीप को जाऊँगी ठीक स्पाइनस लिप मैंने कंटा कंटा पत्र स्पंजी स्टेम हेबो ना तीन टाइम जाणी पकेबे गोटे को बाहर करेंगे 18 नंबर करेक्ट आंसर है सी 19 को आसवा
इन ह्विच लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर ओजन समझे जानते द्वितीय ट्रोपोस्फीयर स्ट्राटोस्फीयर से उन्नीस नंबर करेक्ट आंसर हो स्ट्राटोस्फीयर में आम ओजन स्तरटा अच्छी उन्नीस नंबर करेक्ट आंसर हो ताले कोड़े नंबर को आसवे आपण कौन करेंगे वायुमंडल विभिन्न स्तर विषय पढ़ी पकेबे द फॉलोइंग प्रोसेस इज नॉट एसोसिएटेड विथ मेटालर्जी मेटालर्जी कौन ना माटी तलु जो खनिज पदार्थ बाहर से खनिज पदार्थ भितर धातुर निष्कासन प्रक्रिया को कहते मेटालर्जी रे मैग्नेटिक सेपारेसन यूज हो फोर्थ फ्लोटेसन यूज हुए कैल्सिनेशन हुए किंतु काटिनेसन न थाए काटिनेसन होची कार्बन हाइड्रोजन सब मिसिक कार्बन कार्बन तार सब मिसिकी लंबा चेन सृष्टि करिया प्रक्रिया को काटिनेसन कहा जाए काटिनेसन टा कहीं आसिकी मेटालर्जी व्यवहार करोड़े नंबर करेक्ट आंसर है डी पढ़ी पकेबे कौटा मेटालर्जी व्यवहार हो ना मेटालर्जी थ्योरी प्लस टू साइंस रो केमिस्ट्री बुक को देखिए पढ़ी पकई थे भलसे टिके कोड़े नंबर करेक्ट आंसर डी एक आसवा ह्विच वन डज हेल्प इन प्लांट सेल टू मेक टर्जिन टर्जिन माने पानी पशिकी फुलीजी करेक्ट आंसर हम भैक्यूल भैक्यूल कौन करे ना रसधानी कौन करे ना प्लांट सेलटा को पानी पुरे कि फुले देवारे बेले बेले साहय करें एक नंबर करेक्ट आंसर बी ये होची सेल बायोलोजी सेल विषय आसी सेल थ्योरी कभर करेंगे यहाँ भी कभर हो इन ह्विच अफ द फरेस्ट बायोडाइवर्सीटी इज मैक्सीम बायोडाइवर्सीटी मानते विभिन्न प्रकार जीवजंतु एका सागर मिसिकी थे कौ जगार ना एवरग्रीन यहाँ भेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन एवरग्रीन फरेस्ट रे बायोडाइवर्सीटा मैक्सीम रही था बैश नंबर करेक्ट आंसर हम बी तेईस को आसवा ट्वेंटी थ्री थ्रू ह्विच ऑर्गन मैक्सिमम ट्रांसपिरेशन अकर्स ट्रांसपिरेशनटा मोस्टली ट्रांसपिरेशन कौन ना उद्भिदर वायवीय अंशर जल गुड़ा जलीय कण आकार जलीय बाष्प आकार में वायुमंडल को पलैब लॉस ऑफ वाटर फ्रॉम द एरियल प्लांट ऑफ प्लांट्स आज वाटर भेपर इज कॉल्ड एज ट्रांसपिरेशन ट्रांसपिरेशन रे जल कणा सब जलीय बाष्प आकार में वायुमंडल को पड़ेबे कहा द्वारा विभिन्न मानने अंग अच्छे स्टोमाटा बाट दे कि 90-95% होता है 85-90% ऊपर यही बाटे हुए स्टोमाटा बाटे दिए से कहते स्टोमाटाल ट्रांसपिरेशन तेईस नंबर करेक्ट आंसर बी चबीस को आसवा ह्वाट इज एंड प्रोडक्ट ऑफ एनारोबिक रेस्पिरेशन वायु अपजीवी श्वसन शेष उत्पादटी कौन ताले शेष को कौन मिलता है ना अल्कोहल कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी एथिपाई ताको कोंती सुरासार किणन अल्कोहल की फर्मेंटेशन बोली कह एनारोबिक रेस्पिरेशन को ये एनारोबिक रेस्पिरेशन को कौन कहा जाए ना अल्कोहल की फर्मेंटेशन सुरासार किणन जोठी ग्लूकोजटा असंपूर्ण माने कौन हम ना जारण घट इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज अकर्स इन एनारोबिक रेस्पिरेशन यील्डिंग टू एटीपी ओनली मात्र दुईटा एटीपी से बाहरी था एनारोबिक रे किंतु एरोबिक रे ग्लूकोजटा संपूर्ण जारण घट कंप्लीट ऑक्सीडेशन है कि 38 एटीपी बाहर करी थाए 24 नंबर करेक्ट आंसर हो डी ताल आप जापे मत एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन विषय किसी थ्योरी पढ़ा अच्छी एमसीक्यू रु थ्योरी को आपन कैच करिवे ए बायोलॉजिकल कम्युनिटी इंटरैक्टिंग ईच अदर माने गोटे जीव तार परिवेश सहित विभिन्न संपर्क गढ़ी उठवा को कहते परिसंस्था जोटा को ए जी टैंसले प्रथम व्यवहार करथिले नेक्स्ट को जीवा 16 नंबर वल्चर बिलोंग्स टू आगुरु कहिछि सागुणा गोटे कौन ना एंडेंजर्ड स्पीसीज 26 नंबर करेक्ट आंसर होची बी 27 को आसीबा ह्विच इज द लार्जेस्ट सेल हम जानते सबुठ बड़ मानने कोशटा हूँ ओटो पक्षीर अंडा एग अफ ऑस्ट्रिच ये सब ओटीईटी प्रीवियस ईयर किसी इंपोर्टेंट प्रश्न 27 नंबर करेक्ट आंसर सी 28 नंबर को जीवा फंगल सेल मानने फंगस मानक सेल वाल काइटिन नामक एक श्वेतसार को लेकिन तैयारी हेतिपाई काइटिन को कही कही फंगल सेलुलोज बोली कहते कहीं उद्भिद मानक सेल मानने कोश भित्तिटा सेलुलोज तैयारी फंगस गोटे कौन ना उद्भिद किंतु से मानकर काइटिन थिबारो को केई केई कोंती फंगल सेलुलोज बोली 29 को आसीबा बाय ह्विच प्रोसेस सॉइल इरोजन मृत्तिका क्षयटा कहा द्वारा अटका जीवो ना अफॉरेस्टेशन जंगल आम कौन करिबा ना पुनः वनीकरण करिबा आउ हेबो नै तारे करेक्ट आंसर हे जीवो 29 नंबर बी ए सब नॉर्मल क्वेश्चन अछि 30 नंबर को आसीबा आउट ऑफ ह्विच एलॉय गिवन बिलो कंटेन्स नॉन मेटल चारिटा आलोय माने मिश्र धातु विभिन्न धातु उपधातु धातु अधातु मिसिकी अच्छी या भितर कौ आलोय पाखरे उपधातुटा माने अधातुटा मिसिकी अच्छी
अधातु का देहरे मिसिक अच्छे ना स्टील रे मिसिक अच्छे आपण विभिन्न आलोयर कंपोजिशन नेम गुड़ा पढ़ी पकेबे। 30 नंबर करेक्ट आंसर हम सी 31 को आसवा। व्हिच पेयर इज रिक्वायर्ड टू कंप्लीट रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन माने सेलुलर रेस्पिरेशन कहे ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब्स साइकिल, माइटोकॉन्ड्रिया साइटोप्लाज्म। डायरेक्ट क्वेश्चन करेक्ट आंसर है 31 नंबर डी, कहीं ना ग्लाइकोलाइसिस हुए साइटोप्लाज्म रे, माइटोकॉन्ड्रिया रे हुए क्रेब्स साइकिल। प्रीवियस माने क्लास रे मु कहितली ग्लाइकोलाइसिस विषय रे पढ़िबे, क्रेब्स साइकिल विषय रे पढ़िदेबे टिके। 31 नंबर करेक्ट आंसर डी। 32 को आसवा। पाइरुविक एसिड केमी हुए ना ग्लुकोजटा भांगिक पाइरुविक एसिड मिले, कहार एंड प्रोडक्ट ना सी हो ग्लाइकोलाइसिस रे एंड प्रोडक्ट जोटा ईएमपी पाथ हुए। 32 नंबर करेक्ट आंसर सी। 33 को आसवा। यूरिया इज फॉर्मड इनसाइड, यूरिया कौन ना यूरिया गोटे जबक्षार क्षारक जोटा आम शरीर पर वर्ज्य वस्तु आम शरीर पर क्षतिकारक। ए यूरियाटा कौटी तैयारी हुए बाय द प्रोसेस ऑफ ऑर्निथिन साइकिल, ऑर्निथिन चक्र माध्यम रे लिभर भितर तैयारी हुए। इंपोर्टेंट क्वेश्चन यूरियाटा लिभर भितर तैयारी हुए। 34 को आसवा। नंबर ऑफ एटीपी फॉर्मड इन एनारोबिक, एनारोबिक कथा कहि माने एठी इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज अकर्स, ग्लूकोज रो असंपूर्ण जारण होतिबारु केवल दुईटा एटीपी, सेति पई 34 नंबर रो करेक्ट आंसर हे जीवो सी। 35 को आसवा। एनएच टू सी ओ एन एच टू कहार सिंबल, कहार माने संकेतटा सी होची यूरिया संकेत, जो यूरियाटा कौन करा कार्बन डाइऑक्साइड आउ एनएच टू बा अमोनिया मिसिकी यूरिया तैयारी करती जकृत बा लिभर भितरे, से करेक्ट आंसर हो एनएच टू सी ओ एन एच टू हूँ यूरिया संकेत। नेक्स्ट को आसवा। स्टडी ऑफ हार्ट, हार्ट विषय पढ़ाक साइटोलॉजी हूँ स्टडी ऑफ सेल, डर्माटोलॉजी होची स्टडी ऑफ स्किन, माइकोलॉजी होची स्टडी ऑफ फंजाई, बड़ी पड़ा कार्डियोलॉजी, कार्डियोलॉजी माने स्टडी ऑफ हार्ट, हृत्पिंड विषय में पाठ पढ़ा को कार्डियोलॉजी बोली कहती। 37 नंबर को जीपा। ब्लड प्रेशर कैन भी देखिए रक्तचाप मापिया विभिन्न जंत्र व्यवहार करंत्र व्यवहार करती स्पिग्मोमैनोमीटर, स्पिग्मोमैनोमीटर इज ए डिवाइस व्हिच मेजर्स द रेट ऑफ ब्लड फ्लो इनसाइड आवर बैटरी, ताले ब्लड प्रेशर टाको आम स्पिग्मोमैनोमीटर रे नापी पारिबा। 39 को जीवा। यूनिवर्सल रिसिपिएंट माने कोटा समस्तक ठारु रक्त ग्रहण करि पारे, सर्वजन ग्रहिता से होची ए बी रक्त ग्रुप, ताले 38 नंबर करेक्ट आंसर हम सी। 39 को आसवा। कार्ल लैंडस्टेनर इज एसोसिएटेड विथ, कार्ल लैंडस्टेनरटा कहा सहित संपर्कित ना रक्त ग्रुप सहित संपर्कित, जदि आपण मानक कौन पचरा ना रक्त ग्रुप किए करते ना सी हूँ कार्ल लैंडस्टेनर, ताला 39 नंबर रो करेक्ट आंसर हम बी। विलियम हार्वे पचारे रक्त संचालन ब्लड सर्कुलेशन, विलियम हार्वे लैंडस्टेनर ब्लड ग्रुप। 40 को आसवा। फास्ट लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर छोटो पिला करी पकेबे। 40 नंबर रो करेक्ट आंसर हबो ए। अरे वीडियो पसंद आसतिबो डेफिनेटली लाइक करिवे, चैनल को सब्सक्राइब करिवे। एई भलिया क्वेश्चन सब रिपीटेडली आसुची ओटीईटी रो पेपर 2 रे, एति पई जूनियर टीचर पई इंपोर्टेंट ए भलिया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिबे, थ्योरी टिके रिकॉल करिवे, आराम से डेफिनेटली बढ़िया स्कोर रहइबो। थैंक यू।